Splendor वेलकम chain टू set फिक्स change. मोटो गेयर। जैसे कि आप देख रहे हैं मेरे पास एक स्प्लेंडर आई है चेन सेट के लिए, और आज मुझे इसका चेन सेट चेंज करना है और मैं आपको बताऊंगा ये वाला चेन सेट हमें चेंज करना है। और मैं वैसे आज हीरो का चेन सेट डालूंगा जिसमें मेरे पास हीरो का चेन सेट है। और चलिए मैंने औजार ले लिया, काम स्टार्ट करते हैं चेन सेट लेके। सबसे पहले हम चेन कवर खोलेंगे। ये चेन कवर खोलने के बाद में फिर हमें 4 स्पॉकेट के नट होते हैं जो 12 नंबर के होते हैं, इन्हें खोलना है। और ये मेरे खुल चुके हैं। और उसके बाद में हमें एक्सल का नट खोलना है जो 19 नंबर का होता है। और गाइस मेरी वीडियो में बने रहें और मेरी वीडियो को लाइक करना, शेयर करना ये मत भूलना। चलिए मैं स्पीड से अपना काम स्टार्ट कर देता हूँ और आप लास्ट तक मेरी वीडियो में बने रहें।